हाय फोक्स, आज पीसी बिल्ड कर रहा है जो कि 1.8 लाख का है। इज गुड फॉर हाई एंड गेमिंग। सबसे पहले ये कैबिनेट जो कि कूलर मास्टर का है TD500। यू कैन लुक एट द डिजाइन, इट्स वेरी क्लासी, वेरी स्लीक। इसमें ट्रांसपेरेंट केस है, जैसे कि आप देख सकते हो। इसमें 3 फैंस लगे हुए हैं पहले से ही प्री इंस्टॉल्ड। प्रोसेसर जो कि यूज किया है इंटेल कोर i9। रैम कॉर्सर का यूज किया 32x2 DDR5। सैमसंग का 990 Pro 2 TB SSD कार्ड यूज किया हमने। इसमें का है RM750E। लिक्विड कूलर यूज किया कूलर मास्टर का है ML360 L कोर ARGB। तो ये पूरा पीसी बिल्ड हो जाएगा 1.8 लाख के आसपास, जो कि हाई एंड गेमिंग के लिए बेस्ट है फॉर एनी गेम्स दैट यू वांट टू प्ले। एंड फॉलो अस फॉर मोर सच कंटेंट एंड रिमेंबर, ऑलवेज बिलीव इन गेटिंग बेटर।